हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और ब्लॉग वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग अपने दोस्तों के साथ जा रहे हैं क्योंटी वाटरफॉल घूमने। तो आप लोग हमारे इस वीडियो में बने रहिए, तो हम आप लोगों को दिखाएंगे कि हमारे यहाँ जो क्योंटी का वाटरफॉल है वहाँ का लोकेशन कैसा है। घर पे चलो चलो उधर। Sorry, it's DJ.